हाँ जी, हमारे पास पेशेंट है जी अभी। इनका L4 L5 S1 डिस्टर्ब है। कितने टाइम से प्रॉब्लम भैया? 6 महीना। 6 महीने हो गए जी। तो दवाई वगैरह खा रहे हो अभी? गोरखपुर दिखाए थे, दवा खा रहे हैं। हाँ हाँ। बोला 3-4 महीना दवा खाओ, हाँ बेड रेस्ट में रहो। अच्छा, ठीक हो ठीक हो जाए। फिर फर्क पड़ा उससे? दवा खाने से कोई फायदा नहीं हुआ। रेस्ट करने से भी फर्क नहीं पड़ा? नहीं, रेस्ट करने से कोई फायदा नहीं। हमारे पास किसने भेजा आपको? आपको पास मोबाइल में वीडियो देख के आया। वीडियो देख के? अच्छा, वीडियो देख के आए हो आप ना? जी। ठीक है, ठीक हो जाओगे। ये टेक्निकल इशू है, जब तक हम इसको एडजस्टमेंट करके ठीक हो जाएगा। ठीक है, इसके लिए दवाई की जरूरत नहीं होती। ठीक है, ठीक है। कितनी उम्र है आपकी? 32 साल। 32 साल उम्र होती है। चलो कोई बात नहीं, ठीक हो जाओगे। अपना काम करना शुरू करना है। ठीक है। ठीक। हाँ जी, ओके।